अस्सलामुअलैकुम। आज के लेक्चर में खुश आमदीद। मैं आज एक नहायत दिलचस्प मौजू पर बात करने जा रहा हूँ जिसका उन्वान है ग़िज़ा और पकाने के तरीक़ों का आंतों की माइक्रोबायोटा पर असर। आज एक नहायत दिलचस्प मौजू पर बात करने जा रहा हूँ जो हम सब की सेहत से जुड़ा हुआ है, आंतों की सेहत। क्या आप जानते हैं कि हमारे आंतों में करोड़ों बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो हमारी मजमूई सेहत में अहम किरदार अदा करते हैं। आज हम जानेंगे कि मुख्तलिफ खाने और इनको पकाने के तरीके इन नन्हे जानदारों यानी आंतों की माइक्रोबायोटा पर कैसे असरअंदाज होते हैं। साथ ही हम सेहतमंद खुराक के चंद अमली मशवरे भी शेयर करेंगे। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि आंतों की माइक्रोबायोटा क्या होती है। ये मुख्तलिफ अक़साम के खुर्द पर मुश्तमिल होती है। ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स होते हैं जो हमारे खाने को हज़म करने, विटामिन बनाने और क़ुव्वत मदाफ़त को मज़बूत करने में मदद देते हैं। तहकीक से साबित हुआ है कि हमारी खुराक आंतों की माइक्रोबायोटा की साख़त पर गहरा असर डालती है। मिसाल के तौर पर फलों और सब्जियों से मुफीद बैक्टीरिया की अफ़ज़ाइश में मदद देती है, जबकि ज़्यादा प्रोसेस शुदा ग़िज़ाएं इनके तवाज़ुन को बिगाड़ सकती हैं। अब हम देखेंगे कि मुख्तलिफ अक़साम की खुराक आंतों की माइक्रोबायोटा पर कैसे असर डालती है। एक हालिया तहकीक में बहरे रूम और मगरबी तर्ज खुराक में शामिल 55 मुख्तलिफ ग़िज़ाओं का तज्ज़िया किया गया ताकि मालूम हो सके कि वो मुख्तलिफ अक़साम के बैक्टीरिया की अफ़ज़ाइश पर किस तरह असरअंदाज होती है। नताइज से पता चला कि पौधों से हासिल होने वाली ग़िज़ाएं जैसे फल, सब्जियां, दालें और अनाज मुफीद बैक्टीरिया की अफ़ज़ाइश में मददगार साबित होते हैं। मिसाल के तौर पर सेब, केला और लोबिया आंतों की सेहत के लिए बेहतरीन समझे जाते हैं। दूसरी तरफ कुछ हैवानी ग़िज़ा के असरात मिले जुले होते हैं। मछली और दूध से बनी अशिया मुफीद बैक्टीरिया जैसे कि फैकलिबैक्टीरियम की अफ़ज़ाइश को बढ़ा सकती है, लेकिन कुछ चिकनाइयाँ जैसे मक्खन और बाज़ पनीर नुकसानदा बैक्टीरिया की अफ़ज़ाइश को भी बढ़ा सकती है जो बीमारियों से मुंसलक हैं। ये भी जानना ज़रूरी है कि हम अपने खाने को कैसे पकाते हैं, क्योंकि ये भी आंतों की सेहत पर असरअंदाज होता है। इस तहकीक में मुख्तलिफ पकाने के तरीके जैसे उबालना, तलना, ग्रिल करना, रोस्ट करना और टोस्ट करना शामिल किए गए। मिसाल के तौर पर उबालना, जिसको हम बॉयलिंग बोलते हैं, ये तरीका ज़्यादा ग़िज़ाई अज्जा महफूज रखने में मदद देता है, ख़ास तौर पर फ्राइंग करने के मुकाबले में। तलना, जिसको हम फ्राइंग बोलते हैं, अगरचे इससे खाने का जायका बेहतर हो सकता है, लेकिन ये आंतों के बैक्टीरिया पर मनफी असर डाल सकता है। ग्रिल करना और रोस्ट करना, ये तरीके खाने के जायके को बेहतर बनाने में मददगार होते हैं और ग़िज़ाई अज्जा ज़्यादा ज़ाया नहीं होते। बहरहाल, हर पकाने का तरीका खाने की कीमियाई तरकीब को मुख्तलिफ अंदाज में बदल देता है, जो हमारे आंतों के बैक्टीरिया पर असरअंदाज हो सकता है। अब मैं कुछ अमली मशवरे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं जो आंतों की सेहत के लिए ज़रूरी है। नंबर 1, ज़्यादा पौधों पर मबनी ग़िज़ा खाएं। अपनी खुराक में मुख्तलिफ अक़साम के फल और सब्जियां शामिल करें। याद रखें, जितना रंगीन खाने हो उतना ही बेहतर, यानी कि अपनी प्लेट को
रेनबो जैसा बनाओ। नंबर 2, सेहतमंद चिकनाई का इंतखाब करें। खाने में मक्खन के बजाय जैतून का तेल इस्तेमाल करें। नंबर 3, पकाने के तरीकों पर ध्यान दें। कोशिश करें कि खाने को उबालने या ग्रिल करने को तरजीह दे, तलने के बजाय। नंबर 4, फर्मेंटेड ग़िज़ाएँ शामिल करें, जैसे कि दही, अचार और दीगर ख़मीर शुदा ग़िज़ाएँ। ये मुफीद बैक्टीरिया को फ़रोग़ देने में मदद देते हैं। नंबर 5, ज़्यादा पानी पिएं। हाजमे के अमल को बेहतर बनाने के लिए अच्छी मिकदार में पानी पीना ज़रूरी है। दिन में 2.5 से 3 लीटर पानी पीना बहुत ज़रूरी है। और एक अहम चीज़ याद रखिए कि हर शख्स की आंतों की माइक्रोबायोटा मुख्तलिफ होती है, इसलिए जो एक फ़र्द के लिए मुफीदमंद हो, ज़रूरी नहीं कि वो दूसरे के लिए भी हो। आखिर में ये समझना ज़रूरी है कि हमारी खुराक और इससे पकाने के तरीके आंतों की माइक्रोबायोटा और मजमूई सेहत पर नुमाया असर डालते हैं। अगर हम दानिशमंदाना खुराक की इंतखाब करें और सेहतमंद पकाने के तरीके अपनाएं, तो हम अपनी आंतों में मुफीद बैक्टीरिया की नशोनुमा को बढ़ा सकते हैं। आज के लेक्चर में शामिल होने का शुक्रिया। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मालूमात मुफीद और दिलचस्प लगी होंगी। अगर आपके कोई सवालात हैं या आप अपनी खुराक और आंतों की सेहत से मुतल्लिक़ तजुर्बात शेयर करना चाहते हैं, तो बाला झिझक राब्ता करें।